अगर मैं आपसे कहूँ, भारत में एक ऐसी ट्रेन है जो हर रात अपनी रफ्तार खुद बढ़ा देती है जबकि इंजन बंद होता है, और एक ऐसा स्टेशन जहां रेलवे कर्मचारी रात में ड्यूटी करने से डरते हैं, तो क्या आप यकीन करेंगे? कहानी शुरू होती है उत्तराखंड के एक छोटे से रेलवे स्टेशन कुंडा देवी से। साल था 1995। पहाड़ों में हल्की धुंध थी और रात 1:20 पर ट्रेन नंबर 41 वहां पहुंचने वाली थी। उस रात स्टेशन मास्टर राकेश सिंह अकेले ड्यूटी कर रहे थे। सब कुछ शांत था, लेकिन अचानक उन्होंने पटरियों पर अजीब सी दस्तक सुनी, जैसे कोई पटरी पर चल रहा हो। ट्रेन स्टेशन के पास पहुंची, लेकिन कुछ गड़बड़ थी। डिब्बे में कोई नहीं था, लाइटें बंद थी, और सबसे डरावनी बात, ट्रेन बिना इंजन के चल रही थी। राकेश सिंह ने सोचा शायद ब्रेक फेल हुआ होगा, लेकिन रेलवे रिकॉर्ड में कुछ और ही लिखा था। ट्रेन को पिछले स्टेशन पर पूरी तरह पार्क किया गया था, इंजन भी अलग कर दिया गया था। फिर ये ट्रेन 12 किलोमीटर ऊपर पहाड़ों से खुद ब खुद कैसे नीचे आई? जांच में अधिकारियों को ट्रेन के गार्ड की पुरानी डायरी मिली, जिसमें एक लाइन लिखी थी, कुंडा देवी के पास रात को एक औरत को मत देखना, वो इंसान नहीं है। कहते हैं कि वर्षों पहले पटरियों के पास एक महिला की मौत हुई थी, और तब से इस रूट पर रात में अजीब घटनाएं होने लगी। रात का वक्त था। राकेश सिंह प्लेटफॉर्म पर खड़े थे। अचानक उन्होंने पटरियों के बीचों बीच एक सफेद साड़ी वाली महिला को खड़ा देखा। वो उन्हें देख रही थी, ना कोई आवाज, ना कोई हरकत। और उसी समय जिन पटरियों पर ट्रेन खड़ी थी, वो ट्रेन बिना चालक धीरे धीरे चलने लगी। राकेश की सांस रुक गई। महिला धीरे धीरे धुंध में गायब हो गई और ट्रेन तेजी से आगे बढ़ गई। इस घटना के बाद रेलवे ने आधिकारिक बयान में लिखा, कुंडा देवी स्टेशन पर रात्रिकालीन समय में अनजान कारणों से ट्रेन मूवमेंट नोटिस किया गया। इस रूट पर आज भी रात की शिफ्ट में कई कर्मचारी अकेले ड्यूटी नहीं करते। तो क्या ये सिर्फ तकनीकी खराबी थी, या सच में उस पहाड़ों वाली रात कुछ अलौकिक हुआ था? सच क्या है, ये आज तक एक रहस्य है।